jet. All right. बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। Hi, Shreya here. It was a wonderful time, although I had a first time experience in Shivpuri, but ये भी बहुत अच्छा है and बहुत deep भैया ने बचा लिया अच्छे से। चलो इधर देखिए जरा और वन टाइम हिप इधर देख के हिप वेरी गुड। इधर देखिए अब आप लोग बात घर में वीडियो मत दिखाना ज़्यादा टाइम नहीं लेते।